हेलो गाइस, मैं आपकी दोस्त और आपकी होस्ट यूट्यूब चैनल से रीटा बंगा बोल रही हूँ। ये ढोल नगाड़े जो है मूल आदिवासी जो है कनाडा के, ये ईष्ट देवता को अपने ढोल नगाड़े बजाकर उन्हें प्रभावित करते हैं, उन्हें प्रसन्न करते हैं। इससे देखिए यहाँ पर साइड पे वो डांस और जो नृत्य करके उन्हें मनाने की जो परंपरा यहाँ पर है, ये आपके लिए स्पेशल है। मेरे चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना और कमेंट करके बताना। थैंक यू।